दिस इज़ डॉक्टर आशीष। मैंने पिछले वीडियो में आपको कफ, उसके टाइप्स, उसकी ट्रीटमेंट, एक्सरे चेस्ट में क्या क्या फाइंडिंग्स रहती है इसके बारे में बताया। अब उसी को कंटिन्यू करते हुए मैं अगला आपको टॉपिक लेकर आऊँ कि सीवियर एंड एक्यूट प्रेजेंटेशन ऑफ द कफ। सीवियर एंड एक्यूट मतलब अचानक और बहुत ही सीरियस प्रेजेंटेशन रहता है, तब क्या करना चाहिए। तो ऐसे इसमें क्या रहता है, जनरली विजिंग रहता है, एक रिपीटेशंस रहती है। विजिंग कब रहेगा, जब हाइपर रिएक्टिव एयरवे डिसीज या अस्थमा का पेशेंट है, और रिपीटेशन कब रहेंगे, जब निमोनिया का पेशेंट है। इसके साथ टैकिपनिया रहता है, डिस्ट्रेस रहता है, ग्रंटिंग, स्टाइटर रहता है, SpO2 कम रहता है। नॉर्मल SpO2 96% से ज़्यादा रहना चाहिए, इसमें SpO2 कम हो जाता है। ऐसा कब होता है, जनरली अगर पेशेंट की इम्यूनिटी कम है और इलनेस की सीवेरिटी ज़्यादा है, ऐसे सिचुएशन में ऐसा होता है। और इसके बाकी साइंस एंड सिम्टम्स जैसे फीवर, वोमिटिंग, इरिटेबिलिटी, एक्सेसिव क्राई, ये सब बातें और इसके साथ रहती है। जो हाइपर रिएक्टिव एयरवे डिसीज का केस है, मतलब एलर्जी या अस्थमा का केस है, इसमें जनरली विजिंग रहता है, क्रेपिटेशंस नहीं रहती। ऐसे पेशेंट को क्या है, सिर्फ अगर आप ब्रोंकोडायलेटर और स्टेरॉइड से नेबुलाइज करोगे, हाफ आवरली या कंटिन्यूस नेबुलाइज करोगे, तो ग्रेजुअली टैकिपनिया, डिस्ट्रेस और विजिंग सब रिजॉल्व हो जाएगा और पेशेंट इंप्रूव हो जाएगा। और उसके बाद में आप इसको ओरल ब्रोंकोडायलेटर और फ्रिक्वेंट नेबुलाइजर से कर सकते हो। ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए, पेशेंट को पहले हाफ आवरली ऐसे कम से कम 3 बार नेबुलाइज करना चाहिए, 3 से 4 बार। फिर धीरे धीरे स्लोली ग्रेजुअली उसे 1 घंटे से, फिर 2 घंटे से, फिर 3 घंटे से, फिर 4 घंटे से, ऐसा करते करते कम कम कर देना चाहिए। जैसे चेस्ट क्लियर हो जाती है, नेबुलाइजेशन बंद कर देना। ये हाइपर रिएक्टिव एयरवे डिसीज के पेशेंट की एक खासियत रहती है, इनको डिस्ट्रेस और टैकिपनिया डेवलप भी बहुत जल्दी होता, नेबुलाइज करने के बाद तुरंत कम भी बहुत जल्दी होता। बस इसमें मेन रोल नेबुलाइजर का रहता है, और फिर बाद में ओरल ब्रोंकोडायलेटर और एंटी हिस्टामिनिक जो मॉन्टेलिकोस्ट और लियोसिट्रिजिन बताया था उसका। इसकी जो क्रोनिक मैनेजमेंट है, इसके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताने वाला हूँ। फिर दूसरा रीज़न रहता है इन्फेक्शन का। आपको पहले ही पता है इन्फेक्शन दो टाइप के, वायरल या बैक्टीरियल। तो इसमें सब में मेन बैक्टीरियल इन्फेक्शन में आता है एंटीबायोटिक का, और वायरल इन्फेक्शन तो आपको पता ही है कि वो सिर्फ कोर्स ऑफ इलनेस, पेशेंट की इम्यूनिटी और डिसीज़ की स्ट्रेंथ, इन सब बातों पर ही डिपेंड रहता है। तो अगर इन्फेक्शन का पेशेंट है तो इसे तुरंत हॉस्पिटलाइज करना चाहिए, यानी एडमिट कर देना चाहिए। उसके बाद में इसको नेबुलाइजेशन सिर्फ ब्रोंकोडायलेटर से करना चाहिए, स्टीरॉइड से नहीं। जो साल्ब्यूटामॉल का या इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड एंड साल्ब्यूटामॉल का कॉम्बिनेशन आता है, जैसे इप्राजेस्ट या ड्यूओलिन या एस्थेलिन नाम से आता है, तो इसे हाफ आवरली नेबुलाइज करना चाहिए और फिर धीरे धीरे उसे कम करते लेना चाहिए। इससे क्या होता है, नेबुलाइजर से पेशेंट के को सिर्फ टेम्पररी रिलीफ मिल जाता है, यानी जो भी एंटीबायोटिक का इफेक्ट आने को जितना समय लगेगा, उस समय में उसकी चेस्ट थोड़ी सी क्लियर होती है। फिर उसके बाद अगर सैचुरेशन उसका 90% से लेस है, यानी अगर सपोज सैचुरेशन 90% के ऊपर है, तो ऑटो लगाने की ज़रूरत नहीं है। पेशेंट को जैसे एंटीबायोटिक और नेबुलाइजर से कवर कर सकते हैं। लेकिन अगर 90 के ऊपर है तो बेटर अच्छा है कि उसको ऑक्सीजन लगा देना चाहिए। कब तक लगाना चाहिए, कि जब तक टैकिपनिया, डिस्ट्रेस सब सबसाइड नहीं होता और ऑक्सीजन SpO2 90 के ऊपर नहीं जाता, तब तक लगा देना चाहिए। उसके साथ में फिर उसके इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए, जिसमें HB, CBC, ESR, CRP और एक्सरे ये रहता है। इसमें क्या रह सकता है, तो जैसे कि इसमें ल्यूकोसाइटोसिस रह सकता है या थ्रोम्बोसाइटोपेनिया रह सकता है, CRP रेज रह सकती है, एक्सरे में कोई निमोनिया का पैच रह सकता है। पैच के हिसाब से फिर उसको ट्रीटमेंट करना चाहिए। और बाद में जो इंजेक्टेबल एंटीबायोटिक है, एकदम हाइयर एंटीबायोटिक देना चाहिए। जो हाइयर एंटीबायोटिक अगर देंगे तो पेशेंट बहुत ही जल्दी रिस्पॉन्ड कर रहा है। यानी मैंने ऐसा देखा है कि टैकिपनिया है, डिस्ट्रेस है, सैचुरेशन मेंटेन नहीं कर रहा है, लेकिन उसको अगर हाइएस्ट एंटीबायोटिक अपन ने दे दिया एकदम हाइयर डिग्री का, तो ज़्यादा से ज़्यादा 6 घंटे में पेशेंट रिस्पॉन्ड कर देता है। और पेशेंट अगर 6 घंटे में रिस्पॉन्ड भी करता है, तो कम से कम 5 से 7 दिन एंटीबायोटिक तो भी देना ही चाहिए। और इसके साथ में उसके अगर एक्सरे में कोई पैच है, तो जब तक पैच क्लियर नहीं होता, CRP रेज है तो वो जब तक नॉर्मल नहीं आती, या CBC अगर में कुछ ये है, ल्यूकोसाइटोसिस, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया है, तो जब तक वो नॉर्मल नहीं आता, तब तक वो तो उसकी ट्रीटमेंट करना चाहिए। यानी रेडिकली इसे क्योर करना चाहिए जब तक ऑल साइंस ऑफ इन्फेक्शन जब तक सबसाइड नहीं हो जाती। जो ऑल साइंस ऑफ इन्फेक्शन जो मैंने कहाँ बताए हुए, तो मैंने फीवर के वीडियो में बताया हुआ है साइंस ऑफ इन्फेक्शन क्या है, वो एक बार देख लो। इसके बाद में क्या है, अगर इसे रेडिकली अगर ट्रीट नहीं करा है, यानी अगर जड़ से नहीं उखड़ा, तो एक तो ये रिकरेंट हो जाता है। रिकरेंट यानी बार बार ऐसा टैकिपनिया, डिस्ट्रेस आ सकता है। बार बार टैकिपनिया, डिस्ट्रेस भी नहीं आया तो भी पेशेंट को टैकिपनिया, डिस्ट्रेस नहीं आता, लेकिन फ्रिक्वेंट कम सीवियरिटी का LRT आता है, यानी फिर बार बार हॉस्पिटल में पेशेंट को ले जाने का काम पड़ता है, वो ट्रीटमेंट OPD पर लेते रहना पड़ता है। फिर उसके बाद में क्या रहता है, उसको फ्रिक्वेंट विजिंग चालू हो जाती है, जिससे कि बहुत बार फिर अपन अस्थमा बोल के ट्रीट करने लग जाते हैं, लेकिन वो अस्थमा नहीं रहता, वो पार्शियली ट्रीटेड LRTI रहता है। और इसके फिर आगे का साइड इफेक्ट है कि ये सब बार बार बीमार होने की वजह से उसके ग्रोथ और एक्टिविटी और एपेटाइट पर एडवर्स इफेक्ट हो जाता है। ये सब हो गया बैक्टीरियल LRTI के बारे में। अगर वायरल LRTI है तो उसके लिए तो फिर सपोर्टिव ट्रीटमेंट ज़रूरी है। एंटीबायोटिक का रोल सिर्फ सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन कवर करने तक ही रहता है।
और जैसे जैसे पेशेंट की इम्यूनिटी और उसको रिस्पॉन्ड करती है उस हिसाब से पेशेंट क्योर होता है। जनरली क्या है कि बैक्टीरियल एलआरटीआई अगर है तो एंटीबायोटिक, प्रॉपर एंटीबायोटिक अगर आप देंगे और प्रॉपर डोज है तो पेशेंट बहुत फास्ट असर करता है। और अगर सपोज उसको हाइयर एंटीबायोटिक ट्रीट करने के बाद भी अगर पेशेंट जल्दी रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है तो इसका मतलब उसको बैक्टीरियल वायरल एलआरटीआई है। ठीक है। और वायरल एलआरटीआई में फिर थोड़ा पेशेंट का प्रोग्नोसिस गार्डेड रहता है, यानी क्योंकि डॉक्टर के ट्रीटमेंट के हाथ में कुछ नहीं रहता है, सब पेशेंट की इम्यूनिटी और डिसीज़ की ताकत और पेशेंट की ताकत दोनों पे सब डिपेंड रहता है। अब दूसरा, आगे मैं इसमें वो फिर से कुछ बातें ऐसी रिपीट करना चाहता हूँ, जैसे कि नेबुलाइजर ये नॉन हैबिट फॉर्मिंग है, इसकी आदत नहीं लगती, इस बात को आप समझ लीजिए। बाद में एलआरटीआई कोई भी रहो, खांसी कोई भी रहो, वीजिंग कोई भी रहो, ओरल स्टेरॉइड बिल्कुल नहीं देना चाहिए। दूसरा ऐसा है कि कफ सप्रेसेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ ड्राई कफ में देना चाहिए। और एक बात और मैं बताना चाहता हूँ, जो ब्रोंकोडायलेटर है यानी जो प्रोडक्टिव कफ के सिरप्स है उनके हाइडोज के कारण ट्रिमर्स आती है। बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चे को ट्रिमर्स आने लग जाती है और वो क्यों आती है समझ में नहीं आता, तो वो उसके हाइडोज के कारण आती है। उसका डोज अगर प्रॉपर रहा तो फिर ट्रिमर्स नहीं आती है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको एक्यूट सीवियर एलआरटीआई यानी कि जैसे न्यूमोनिया कह सकते हैं उसकी मैनेजमेंट कैसा करना चाहिए, उसमें किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, इसके बारे में जानकारी दी। अब अगले वीडियो में मैं आपको एलर्जी कफ या ब्रोंकियल अस्थमा है जिसे हाइपर रिएक्टिव एयरवे डिसीज कहते हैं उसकी मैनेजमेंट कैसी करनी चाहिए और साथ में ड्राई कफ की मैनेजमेंट कैसी करनी चाहिए इसके बारे में जानकारी देने वाला हूँ। अगर ये आप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई कमेंट्स होंगी, कोई क्यूरीज होंगी या कोई सजेशन होगा तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसे रिप्लाई करूँगा।